So hello everyone and welcome to Wise IAS, your true companion in UPSC preparations. In this series of Polity, we are continuing with the Indian Constitution. In the previous lecture, we have covered the very important post, or you can say the very important constitutional post, that was the President. The President is the first citizen of India. The President is the first citizen of India. No one in our country has this much of privileges which are available to the President. Today we are going to cover the post of Governor, Prime Minister, Chief Minister, Central Council of Ministers and the State Council of Ministers. Yes. In this lecture, we will be covering all these topics and we will know the comparison, the difference between all of them. So, let us begin with. Before beginning, please take out your printouts or open the PDF of this lecture in any of your devices, so that you will be having the entire notes before beginning with this lecture. All you need to have a look on the notes, nothing else is much required. Note making or anything else, or referring to any other topic from any other source, is not required. Everything is there in your PPT or your PDF that is provided to you before this lecture. So let us begin. Just mark or highlight. Nothing important which is there which is to be written. Okay, let's begin. The very first post, in comparison to the President at the center, is the post of Governor. For the center, there is a president. For the states, there are governors. Right? For every state, there is a governor. A governor can be a governor of two or more states. Right? So, the Constitution of India envisages the same pattern of government इन द स्टेट्स एज दैट ऑफ द सेंटर, यानी कि जो सेंटर में पैटर्न गवर्नमेंट का चलता आ रहा है स्टेट्स में भी वही पैटर्न चलेगा. दैट इज द पार्लियामेंट्री सिस्टम. जो पार्लियामेंट्री सिस्टम सेंटर में चलता है वही स्टेट्स में चलेगा. पार्ट 6 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन डील्स विद द गवर्नमेंट इन द स्टेट्स. तो गवर्नमेंट इन द स्टेट्स के साथ हमारा पार्ट 6 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन डील करेगा, आर्टिकल 153 से लेकर आर्टिकल 167 तक. Part 6 of the Constitution, right? The state executive consists of the governor, the chief minister, the council of ministers, and the advocate general of the state, right? So, इसमें कौन-कौन आया? इसमें आया हमारा governor, chief minister, the state council of minister, or the advocate general of the state. Thus, there is no office of the vice governor. हमने पढ़ा था कि सेंट्रल एग्जीक्यूटिव में देयर वाज वाइस प्रेसिडेंट आल्सो, पर स्टेट्स के केस में देयर इज नो वाइस गवर्नर. राइट? द गवर्नर इज द चीफ एग्जीक्यूटिव हेड ऑफ द स्टेट, बट लाइक द प्रेसिडेंट ही इज अ नॉमिनल एग्जीक्यूटिव हेड. स्टेट का चीफ हेड जो है वो गवर्नर होगा, पर प्रेसिडेंट की तरह वो एक नॉमिनल हेड होगा. सारे काम जो है गवर्नर के नाम पर होंगे, पर करेगा कौन? चीफ मिनिस्टर. बट लाइक द प्रेसिडेंट ही इज द नॉमिनल एग्जीक्यूटिव. राइट? द गवर्नर आल्सो एक्ट्स एज एन एजेंट ऑफ द सेंट्रल गवर्नमेंट. जो गवर्नर है वो सेंट्रल गवर्नमेंट का एक दूत बनकर काम करता है, सेंट्रल गवर्नमेंट का एक एजेंट बनकर काम करता है. देयरफॉर द ऑफिस ऑफ द गवर्नर has a dual role.
Usually, there is a governor for each state, but the seventh constitutional amendment, just keep in mind the seventh constitutional amendment. Act of 1956 facilitated the appointment of same person as the governor of two or more states. यानी कि एक इंसान दो या दो से ज्यादा स्टेट्स का टू और मोर स्टेट्स का गवर्नर हो सकता है, राइट? अब बात आएगी कि प्रेसिडेंट की अपॉइंटमेंट जो थी वो तो इलेक्टोरल कॉलेज से हुई, अब गवर्नमेंट को गवर्नर को कौन अपॉइंट करेगा? तो गवर्नर इज नीदर डायरेक्टली इलेक्टेड बाय द पीपल नॉर इनडायरेक्टली इलेक्टेड By a specifically constituted electoral college. तो प्रेसिडेंट के इलेक्शन में इलेक्टोरल कॉलेज कॉन्स्टिट्यूट किया गया था, पर गवर्नर के केस में इलेक्टोरल कॉलेज नहीं होगा, राइट? ही इज अपॉइंटेड बाय द प्रेसिडेंट अंडर द वारंट अंडर हिज हैंड एंड सील. यानी कि ये प्रेसिडेंट द्वारा अपॉइंट किया जाएगा और प्रेसिडेंट के सील और सिग्नेचर उस वारंट के ऊपर होंगे जो कि गवर्नर को अपॉइंट करेगा. He is a nominee of the central government, but as held by the Supreme Court in 1979, the office of the governor of a state is not an employment under the central government. Yani ki central government jo hai, ye nominate karegi names. Names of persons who can be appointed as governor. तो central government ये nomination करती है और president उनको appoint करता है, पर supreme court ने कह दिया 1979 में कि ये जो post है, this post is not a government post. ये government central government के अंदर post नहीं. He is a part of government, पर ये central government का पार्ट नहीं है. It is an independent constitutional office and is not under the control of or subordinate to the central government. ये एक independent constitutional office है और central government के अधीन ये बिल्कुल नहीं आएगा, right? The constitution lays down only two qualifications for a person to be appointed as a governor. यानी कि एक इंसान जो गवर्नर बनेगा उसकी दो qualifications होनी चाहिए. एक तो वो citizen of India होना चाहिए, दूसरा उसकी age जो है 35 years से complete होनी चाहिए. Additionally, two conventions have also developed in this regard over the years. First, he should be an आउटसाइडर, यानी कि वो स्टेट का निवासी नहीं होना चाहिए, किसी बाहर की स्टेट के इंसान को किसी दूसरी स्टेट का गवर्नर बनाया जाता है. पंजाब का गवर्नर जो होगा वो पंजाब के बाहर का होगा. और दूसरा, इसका कारण क्या था कि ये, अब मान लीजिए कोई राजस्थान का इंसान हरियाणा का गवर्नर बना दिया. Any person from Rajasthan is appointed as the governor of Haryana. अब ये कारण क्या है? इसका कारण ये है कि हरियाणा की जो लोकल पॉलिटिक्स होगी, लोकल राजनीति होगी, उससे वो परे होगा, उससे वो इंसान परे होगा. सेकंड, व्हाइल अपॉइंटिंग द गवर्नर द प्रेसिडेंट इज रिक्वायर्ड टू कंसल्ट द चीफ मिनिस्टर ऑफ द स्टेट कंसर्न सो दैट द स्मूथ फंक्शनिंग ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशनल मशीनरी इन द स्टेट्स इज इंश्योर्ड. हाउएवर, बोथ द कन्वेंशंस हैव बीन वायलेटेड इन सम ऑफ द केसेस. तो प्रेसिडेंट उस स्टेट का, जिस स्टेट में गवर्नर को अपॉइंट करना है, ऑब्वियसली प्रेसिडेंट उसको कंसल्ट करेगा, उस
स्टेट के जो चीफ मिनिस्टर होंगे, सीएम होंगे, उनको कंसल्ट करेगा कि भैया काम तो तुम लोगों को आपस में मिलके करना है, हम गवर्नर को ऐसा अपॉइंट कर दें जिसके साथ तुम मिलके काम ही ना कर पाओ, राइट? तो ये कन्वेंशंस हैं, दीज आर नॉट द कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजंस और रूल्स, तो इसको वायलेट भी किया जा सकता है। कंडीशंस ऑफ द गवर्नर्स ऑफिस, अब कंडीशंस क्या होती हैं गवर्नर के ऑफिस की? ही शुड नॉट बी अ मेंबर ऑफ इधर हाउस ऑफ द पार्लियामेंट लाइक अ प्रेसिडेंट। तो पार्लियामेंट के किसी भी हाउस का मेंबर नहीं होना चाहिए। इफ एनी सच पर्सन इज इलेक्टेड एज गवर्नर, तो जिस दिन वो गवर्नर इलेक्ट हो गया, मान लिया जाता है कि उस दिन से उसने वो सीट जो है वेकेट कर दी। ही शुड नॉट होल्ड एनी अदर ऑफिस ऑफ प्रॉफिट लाइक प्रेसिडेंट। ही इज एंटाइटल्ड विदाउट पेमेंट। तो प्रेसिडेंट को तो राष्ट्रपति भवन मिल गया और गवर्नर को मिलेगा स्टेट के अंदर राजभवन। ही इज एंटाइटल्ड टू सच एमोलमेंट्स, अलाउंसेस एंड प्रिविलेजेस एज डिटरमाइंड बाय द पार्लियामेंट। In the case of governor, either the governor is the head of state, he is the nominal head of the state, पर इसकी salaries, allowances, emoluments ये सारे determine करेगी parliament. When the same person is appointed as the governor of two or more states, the emoluments and allowances payable to him are shared by the states. यानी कि हरियाणा और पंजाब का मान लीजिए अगर एक ही गवर्नर अपॉइंट कर दिया, तो हरियाणा और पंजाब उस गवर्नर के अलाउंसेस और एमोलमेंट्स को शेयर करेंगे, और ये जो अलाउंसेस और एमोलमेंट्स इसको दिए जाते हैं, गवर्नर को दिए जाते हैं, इसके टर्म ऑफ ऑफिस के दौरान कम नहीं करे जा सकते। डिसएडवांटेज करने के लिए इनको कम नहीं करा जा सकता। अब आ गई बात प्रिविलेजेस और इम्यूनिटीज की। लाइक वाइज प्रेसिडेंट, हमारा गवर्नर भी जो है ये भी लीगल लाइबिलिटी से परे होते हैं। किसी भी ऑफिशियल एक्ट के लिए इनकी कोई लीगल लाइबिलिटी नहीं बनती। ही इज इम्यून फ्रॉम एनी ऑफ द क्रिमिनल प्रोसीडिंग्स, कोई भी क्रिमिनल प्रोसीडिंग इनके खिलाफ नहीं चलाई जा सकती, उनके पर्सनल एक्ट के लिए भी। He cannot be arrested or imprisoned, however, after giving 2 months of notice. Civil case इनके खिलाफ जो है वो शुरू किया जा सकता है, और वो civil case हमने बात कर दी कि official acts के लिए ये liable नहीं है। Civil case इनके personal acts के लिए 2 महीने का notice देके इनको party बना के शुरू करा जा सकता है। अब भैया आ गई बात ओथ और अफर्मेशन की। हमने बताया था कि प्रेसिडेंट जब अपने ऑफिस में एंटर करते हैं तो उनको कोई ओथ और अफर्मेशन लेनी होती है, और प्रेसिडेंट के केस में चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया जो थे वो उनको ओथ दिलवाते हैं। अब गवर्नर के केस में ये ओथ क्या लेंगे? टू फेथफुली एक्सरसाइज द ऑफिस, टू प्रिजर्व, प्रोटेक्ट एंड डिफेंड द कॉन्स्टिट्यूशन एंड द लॉज, एंड टू डिवोट हिमसेल्फ टू द सर्विस एंड वेलबींग ऑफ द पीपल ऑफ द स्टेट। The oath of the office of the governor is administered by the chief justice of the concerned state high court. President ke case mein it was the chief justice of India. The chief justice of India is from Supreme Court of India. Aur governor ke case mein it is the chief justice of the concerned high court, jis state ka unko governor appoint kara ja raha hai. Right? अब मान लीजिए चीफ जस्टिस नहीं है तो सीनियर मोस्ट जज ऑफ द कंसर्न्ड हाई कोर्ट। टर्म ऑफ द गवर्नर, गवर्नर्स ऑफिस, अब गवर्नर्स, गवर्नर के ऑफिस की टर्म जो है 5 साल होती है, और गवर्नर होल्ड करते हैं ऑफिस। अब इनको अपॉइंट करा था भैया प्रेसिडेंट ने, प्रेसिडेंट ने इनको सिलेक्ट करा था। अब इनका जो ऑफिस है ये प्रेसिडेंट के प्लेजर पे बेस होता है, प्रेसिडेंट जब चाहे इनको निकाल सकते हैं। फर्दर ही कैन रिजाइन एट एनी टाइम एड्रेसिंग अ रेजिग्नेशन लेटर टू द प्रेसिडेंट। प्रेसिडेंट के केस में अगर प्रेसिडेंट ने रेजिग्नेशन देना है तो वाइस प्रेसिडेंट को देंगे, और गवर्नर के केस में अगर वो रेजिग्नेशन देंगे तो वो प्रेसिडेंट को देंगे। The governor has no security of tenure and no fixed term of office.
he may be removed by the president at any time. The constitution does not lay down any grounds upon which a governor may be removed by the president. Hence, the National Front government, headed by V.P. Singh, asked the governors to resign, and they were appointed by the Congress government. Eventually, some of the governors were replaced and some were allowed to continue. The same thing was repeated in 1991. V.P. Singh government ke time pe, jab V.P. Singh government bani, tab unhone Congress party dwara banaye gaye kuch governors ko bol diya ki bhaiya tum resign kar do. Right? To kuch governors ne resign kar diya aur kuch governors chalte rahe. अब ऐसा हमारे देश में कई बार हुआ. फर्दर अ गवर्नर हूज टर्म हैज एक्सपायर्ड मे बी रीअपॉइंटेड इन द सेम स्टेट और एनी अदर स्टेट. एक गवर्नर अगर 5 साल गवर्नर बन चुका है, उनकी टर्म पूरी हो गई है, तो वो री इलेक्ट भी हो सकते हैं या किसी दूसरे स्टेट के भी गवर्नर बनाए जा सकते हैं. अ गवर्नर कैन होल्ड ऑफिस बियॉन्ड हिज टर्म ऑफ 5 ईयर्स अनटिल द सक्सेसर अज्यूम्स द चार्ज. लाइकवाइज द प्रेसिडेंट, जब तक उनका सक्सेसर ऑफिस में एंटर नहीं कर जाता, वो अपना ऑफिस चलाते रहेंगे. द अंडरलाइंग आइडिया इज दैट द गवर्नर इज दिस इन द स्टेट एंड देयर कैन नॉट बी एन इंटीग्रम. यानी कि जब स्टेट में कोई गवर्नर ही नहीं होगा, जब स्टेट में कोई गवर्नर नहीं होगा तो इंटीग्रम की सिचुएशन आ गई. राइट? द प्रेसिडेंट कैन मेक सच प्रोविजन एज ही थिंक्स फिट फॉर द डिस्चार्ज ऑफ द फंक्शंस ऑफ द गवर्नमेंट गवर्नर इन द कंटेंजेंसी नॉट प्रोवाइडेड इन द कॉन्स्टिट्यूशन. यानी कि अगर कॉन्स्टिट्यूशन में कुछ ऐसा प्रोविजन है जिसकी वजह से गवर्नर के एक्ट नहीं ढंग से फुलफिल किए जा रहे हैं, फॉलो नहीं किए जा रहे हैं, तो प्रेजिडेंट उनके लिए रूल्स बना सकते हैं. फॉर एग्जाम्पल द डेथ ऑफ अ सिटिंग गवर्नर. अब हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में ये प्रोविजन नहीं है, जब सिटिंग गवर्नर की डेथ हो जाए तब क्या होगा. राइट? तो इसके लिए प्रेजिडेंट रूल्स बना सकते हैं. तो दस द चीफ जस्टिस ऑफ द कंसर्न स्टेट हाई कोर्ट मे बी अपॉइंटेड टेम्पररीली टू डिस्चार्ज द फंक्शन ऑफ द गवर्नर ऑफ द स्टेट. जब प्रेसिडेंट के केस में हमने देखा था प्रेसिडेंट, वाइस प्रेसिडेंट एंड द चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया, तो क्योंकि यहां पे वाइस गवर्नर नहीं है तो डायरेक्टली चीफ जस्टिस ऑफ द कंसर्न हाई कोर्ट मे एक्ट एज द गवर्नर ऑफ दैट स्टेट. अब पावर्स और फंक्शंस एक गवर्नर की क्या है, इनको हमने डिवाइड करा है प्रेसिडेंट के तरीके से 4 पार्ट्स में. एग्जीक्यूटिव पावर्स जिस तरीके से प्रेसिडेंट की होती है सेंटर के रिलेशन में, पार्लियामेंट के रिलेशन में, उसी तरीके से गवर्नर की पावर स्टेट लेजिस्लेचर के रिलेशन में रहेंगी. अब एग्जीक्यूटिव पावर्स क्या है, ऑल एग्जीक्यूटिव एक्शंस ऑफ द गवर्नमेंट ऑफ अ स्टेट आर फॉर्मली टेकन इन द नेम टेकन इन हिज नेम. यानी कि He is the nominal head, sign उनके होंगे, नाम उनका होगा, काम करेंगे CM और उनकी टीम. He can make rules specifying किस तरीके से उनका नाम इस्तेमाल करके और किस तरीके से ये काम चलेगा. He can make rules for more convenient transaction of the business of the state government and for the allocation among the ministers. यानी कि state government का काम किस तरीके से बड़े आसानी से चल सकता है वो उसके लिए rules बना सकते हैं. He appoints the chief minister एंड अदर मिनिस्टर्स. सी एम को अपॉइंट कौन करेगा, गवर्नर, और बाकी के मिनिस्टर्स को भी गवर्नर अपॉइंट करेंगे जो कि गवर्नर के प्लेजर तक अपना ऑफिस होल्ड करेंगे. देर शुड बी ट्राइबल वेलफेयर मिनिस्टर इन द स्टेट ऑफ छत्तीसगढ़, झारखंड, MP, ओडिशा अपॉइंटेड बाई हिम. तो एक ट्राइबल वेलफेयर मिनिस्टर इन स्टेट्स में गवर्नर अपॉइंट करेंगे. He appoints the Advocate General of the state and determines his remuneration. Advocate General of the state जो है वो गवर्नर अपॉइंट करेंगे और उसकी remuneration भी यही decide करेंगे. He appoints the State Election Commissioner and determines his condition of service and tenure of the office. However, the State Election Commissioner can be removed only in the like manner and on the like grounds of a judge of a High Court. So, Election Commissioner को रिमूव करना या उसको अपॉइंट करना ये गवर्नर के हाथ में है स्टेट लेवल. ही अपॉइंट्स द चेयरमैन एंड द मेंबर ऑफ द स्टेट पब्लिक सर्विस कमीशन. SP/SC के मेंबर्स और चेयरमैन को गवर्नर अपॉइंट करेंगे. दे कैन बी रिमूव्ड बाय द प्रेसिडेंट एंड नॉट बाय द गवर्नर.
अब इनको अपॉइंट जो करेंगे वो गवर्नर करेंगे, पर इनको रिमूव जो कर सकते हैं वो प्रेसिडेंट कर सकते हैं। ही कैन सीक एनी इंफॉर्मेशन रिलेटेड इन रिलेशन टू द एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ द अफेयर्स ऑफ द स्टेट एंड प्रपोजल ऑफ द लेजिस्लेशन फ्रॉम द चीफ मिनिस्टर। ये कोई भी जानकारी लेजिस्लेचर से मंगवा सकते हैं। ही कैन रिक्वायर द चीफ मिनिस्टर टू सबमिट द कंसिडरेशन ऑफ द काउंसिल ऑफ मिनिस्टर एनी मैटर ऑन विच अ डिसीजन हैज बीन टेकन by a minister but which has not been considered by the council। तो एक एडवाइस अगर किसी मिनिस्टर ने दिया पर काउंसिल ने उसको कंसिडर नहीं करा, उसके बारे में जानकारी गवर्नर सीएम से मंगवा सकते हैं। ही कैन रिकमेंड द इम्पोजिशन ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशनल इमरजेंसी इन अ स्टेट ड्यूरिंग द पीरियड व्हेन प्रेसिडेंट रूल इन इज इन फोर्स इन अ स्टेट। The governor enjoys exclusive executive power as an agent of the president। तो गवर्नर एक तरीके से प्रेसिडेंट के एजेंट है और स्टेट में इमरजेंसी लगा सकते हैं, डिक्लेयर करवा सकते हैं। इस तरीके से ये एक प्रेसिडेंट के एजेंट बनकर काम करते हैं। He acts as the chancellor of the universities of the state। He also appoints the vice chancellors of the universities of the state। अब chancellor of the universities, state में जितने भी universities हैं उसके chancellor जो हैं वो governor हैं और vice chancellor भी यही appoint करते हैं, right? तो आगे हैं इनकी legislative powers, यानी कि law making powers। He can summon, अब ये स्टेट लेजिस्लेचर के हाउसेस को या तो बुला सकते हैं या खंडित कर सकते हैं। स्टेट लेजिस्लेचर के हर एक सेशन, हर एक साल का बिगनिंग का सेशन जो होगा या फिर गवर्नमेंट इलेक्ट होने के बाद जो पहला सेशन होगा, गवर्नर उनको भी एड्रेस करेंगे। ही कैन सेंड मैसेजेस लाइक प्रेसिडेंट। ये दोनों हाउसेस में, जब दो हाउसेस हैं स्टेट में, लेजिस्लेटिव काउंसिल भी है तो दोनों में मैसेज भेज सकते हैं। ही कैन अपॉइंट एनी मेंबर ऑफ द स्टेट लेजिस्लेचर असेंबली टू प्रिसाइड ओवर द मीटिंग व्हेन द ऑफिस ऑफ द बोथ द स्पीकर एंड डिप्टी स्पीकर फॉल वेकेंट। तो स्पीकर और डिप्टी स्पीकर जब वैकेंसी में हैं तो ये उस टाइम के प्रिसाइडिंग ऑफिसर जो हैं वो अपॉइंट कर सकेंगे। तो दूसरे हाउस में भी जहां चेयरमैन और डिप्टी चेयरमैन की सीट है, अगर वो वेकेंट हो गए तो ये वहां भी अपॉइंटमेंट कर सकते हैं किसी इंसान की, किसी मेंबर की जो कि उस दिन की मीटिंग को प्रेसाइड करेंगे। ही कैन नॉमिनेट वन मेंबर टू द स्टेट लेजिस्लेचर असेंबली फ्रॉम एंग्लो इंडियन कम्युनिटी। ही डिसाइड्स ऑन द क्वेश्चन ऑफ द डिस्क्वालिफिकेशन ऑफ द मेंबर्स। यानी कि स्टेट लेजिस्लेचर के दोनों हाउसेस के कोई भी मेंबर अगर डिस्क्वालीफाई हो गए या डिस्क्वालीफाई होने चाहिए तो गवर्नर डिसाइड्स कि हाँ ये डिस्क्वालीफाई हो सकते हैं कि नहीं। अब दोनों हाउसेस में मान लीजिए कोई बिल आया तो वो जब गवर्नर की असेंट के लिए, सेंटर के स्टेट में प्रेसिडेंट की असेंट के लिए आते थे सारे बिल, जब प्रेसिडेंट असेंट दे देते थे तो वो सेंट्रल एक्ट बन जाते हैं, सेंट्रल लॉज बन जाते हैं। स्टेट के केस में अगर स्टेट लेजिस्लेचर कुछ बिल्स को पास करेगी, वो पास करके गवर्नर को भेजेंगे और गवर्नर उन बिल्स के ऊपर क्या क्या कर सकते हैं, या तो उन बिल को असेंट दे देंगे कि भैया दे दिया असेंट, बिल पास, विद होल्ड हिज असेंट, रख लिया अपने पास, मैं नहीं देता वापस, विद होल्ड कर लिया अपना असेंट, रिटर्न द बिल, दोबारा उस बिल को रिटर्न कर दिया कि भैया इसको रिकंसिडर करो और फिर दोबारा देखते हैं। अब जब रिकंसिडर करने के बाद दोबारा बिल पास हो गया, रिकंसिडर कर लिया और फिर बिल दोबारा पास हो गया, तब भैया आपको कंसेंट जो है, असेंट अपना जो है वो देना पड़ेगा, तब वो एक्ट बनने से उस बिल को कोई नहीं रोक सकता। अब गवर्नर के पास एक एक्स्ट्रा पावर है, रिजर्व दैट बिल फॉर द कंसिडरेशन ऑफ द प्रेजिडेंट। In one of cases, such reservation is obligatory. That is where the bill passed by the state legislature endangers the position of the state high court. अब वो रिजर्व कर लेंगे भैया बिल को,
रिजर्व कर लेंगे फॉर प्रेसिडेंट। अब रिजर्व कर सकते हैं किसी भी बिल को प्रेसिडेंट के लिए। सिर्फ एक केस में ये बिल जो है रिजर्व करना जरूरी होगा, जब हाई कोर्ट की पोजीशन जो है, स्टेट हाई कोर्ट की पोजीशन जो है वो खतरे में आ जाए, तब ये बिल प्रेसिडेंट के असेंट के लिए रिजर्व करना मैंडेटरी होगा। अब और कौन से बिल रिजर्व किए जा सकते हैं प्रेसिडेंट के असेंट के लिए? जब कोई बिल अल्ट्रा वायरस दैट इज अगेंस्ट द प्रोविजन ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन, कोई भी बिल हो जाए अपोज्ड टू द डीपीएसपी, अगेंस्ट द लार्जर इंटरेस्ट ऑफ अ कंट्री, राइट, ऑफ ग्रेव नेशनल इंपॉर्टेंस, बहुत ज्यादा नेशनल इंपॉर्टेंस का हो, डीलिंग विद कंपल्सरी एक्विजिशन ऑफ प्रॉपर्टी अंडर आर्टिकल्स ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन, ही कैन प्रोमल्गेट ऑर्डिनेंसेस व्हेन द स्टेट लेजिस्लेचर इज नॉट इन सेशन, यानी कि स्टेट लेजिस्लेचर जब सेशन में ना हो तब ये ऑर्डिनेंस बना सकते हैं, फॉर द टाइम बींग्स रूल्स बना सकते हैं जो कि 6 वीक्स तक वैलिड रहेंगे जबकि स्टेट लेजिस्लेचर दोबारा रीअसेंबल हो जाए। और स्टेट लेजिस्लेचर उसको अप्रूव कर सकती है 6 हफ्तों के अंदर अंदर। अगर वो अप्रूव करते हैं तो भैया ठीक है, वो लॉ बन जाएंगे, अगर वो अप्रूव नहीं करेंगे तो वो ऑर्डिनेंस वहीं खत्म हो जाएगा, वहीं यानी कि 6 हफ्ते बाद, या फिर अगर उसको रिजेक्ट कर दिया तो उसी टाइम। ही लेज द रिपोर्ट्स ऑफ द स्टेट फाइनेंस कमीशन एसपीएससी एंड द कैग कंट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल रिलेटिंग टू द अकाउंट्स ऑफ द स्टेट बिफोर द स्टेट लेजिस्लेचर। अब फाइनेंशियल पार्ट क्या आ गई, ही सीज दैट द एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट, स्टेट बजट जो है वो दोनों हाउसेस में रखा जाए, मनी बिल्स जो हैं वो गवर्नर के कंसेंट के बाद ही इंट्रोड्यूस किए जा सकते हैं, नो डिमांड फॉर ग्रांट कैन बी मेड एक्सेप्ट ऑन हिज रिकमेंडेशन, लाइकवाइज दैट ऑफ प्रेसिडेंट, ही कैन मेक एडवांसेस आउट ऑफ द कंटिंजेंसी फंड ऑफ द स्टेट, लाइकवाइज दैट ऑफ प्रेसिडेंट, the powers of the governor are in the relation of state only, the power of the president were in relation to the Indian state, the India as a whole, the central government, he constitute a financial commission after every 5 years to review the financial position of the panchayats and the municipalities. Ab judicial powers governor ki kya hai, he can grant pardons, reprieve, respite and remission to the punishment or suspend, remit or commute the sentence of any person convicted of offense against any law relating to the matter to which the executive powers of the state extend. President ki power thi sara as a whole. Governor ki power hai in relation to the state laws. Ab state laws ke liye wo punishment ya to khatam kar denge ya kam kar denge ya badal denge. He is consulted by the president while appointing the judges of the concerned state high court. अब state high court के judges जो हैं वो president appoint करेंगे in consultation with the governor. भैया तुमको पूछ लेंगे. He makes appointment, postings and promotion of the district judges in consultation with the state high court. अब ये क्या करेंगे? ये appointment करेंगे, posting करेंगे और promotion करेंगे. डिस्ट्रिक्ट हाई कोर्ट, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट्स के और जो भी उस स्टेट के अंदर कोर्ट्स आ रहे हैं उन सबके जजेस का, इन कंसल्टेशन विद दी हाई कोर्ट। ही ऑल्सो अपॉइंट्स पर्सन ऑफ द जुडिशियल सर्विसेज ऑफ द स्टेट अदर देन डिस्ट्रिक्ट जजेस इन कंसल्टेशन विद द स्टेट हाई कोर्ट एंड एसपीएससी। अब जो लोअर लेवल डिस्ट्रिक्ट जज से लोअर लेवल के जजेस होंगे उनकी अपॉइंटमेंट ये करेंगे, राइट। अब इन रिलेशन टू प्रेसिडेंट हमने गवर्नर कंप्लीट कर लिया, गवर्नर की सारी पावर्स लगभग सेम, लाइकवाइज दैट ऑफ प्रेसिडेंट, द पावर्स ऑफ गवर्नर आर इन रिलेशन टू स्टेट ओनली, द पावर ऑफ प्रेसिडेंट वर इन रिलेशन टू एंटायर कंट्री। तो आर नेक्स्ट टॉपिक फॉर टुडे इज The Prime Minister.
Before we start with this topic, we will have a 50 seconds break. After 50 seconds, we will be starting the topic, Prime Minister. So let's start with the Prime Minister. अब Prime Minister हमने बताया कि the real head is the Prime Minister. The real head is the Prime Minister. President was the nominal head. अब Prime Minister को हम पढ़ेंगे comparative study के साथ Chief Minister के साथ. Likewise there is a Prime Minister for center. There is a chief minister for each and every state. The president is the nominal executive authority. Isko de jure executive bhi kehte hain. Prime minister is the real executive authority. Isko de facto, in fact, de facto means in fact. De jure means only in the books, right? So prime minister is the real head. In other words, the president is the head of the state, while the prime minister is the head of the government. Sarkar ka mukhiya kehte hain prime minister ko. Ab appointment kis tarike se hogi prime minister ki? Prime minister ki appointment kaun karta hai aur kis tarike se hogi? Kya hum prime minister ke elections mein participate karte hain? To बेसिकली इलेक्शंस होते हैं लोकसभा सीट्स के लिए. पार्लियामेंट की लोकसभा के लिए हम वोट करते हैं. एवरी पर्सन हु इज द एज ऑफ 18 इयर्स और अबव ही कैन वोट इन द पार्लियामेंट्री इलेक्शंस. बट वी डू नॉट डायरेक्टली पार्टिसिपेट इन द इलेक्शन ऑफ अ प्राइम मिनिस्टर. सो हाउ द प्राइम मिनिस्टर इज इलेक्टेड. अब मोदी जी को अगर आपने इलेक्ट करना है तो क्या आप डायरेक्ट वोट डाल के मोदी जी को प्राइम मिनिस्टर इलेक्ट करेंगे या लोकसभा का मेंबर इलेक्ट करेंगे? आप डायरेक्टली मोदी जी को प्राइम मिनिस्टर इलेक्ट नहीं कर सकते. आप मोदी जी को लोकसभा मेंबर इलेक्ट कर पाएंगे और वो भी तब जब आप उनकी कॉन्स्टिट्यूएंसी से बिलोंग करते हैं. यू कैन नॉट वोट फॉर नरेंद्र मोदी डायरेक्टली. अब वो जिस कॉन्स्टिट्यूएंसी से खड़े हैं वो लोग उनके लिए वोट करेंगे, तब वो लोकसभा में जाएंगे और अगर उनकी पार्टी जीतेगी इन लोकसभा एज अ होल, ही मे बी अपॉइंटेड एज अ प्राइम मिनिस्टर. लेट अस हैव अ लुक नाउ व्हाट द कॉन्स्टिट्यूशन सेज अबाउट. द कॉन्स्टिट्यूशन डज नॉट कंटेन एनी स्पेसिफिक प्रोविजन और प्रोसीजर फॉर द सिलेक्शन एंड अपॉइंटमेंट ऑफ द प्राइम मिनिस्टर. Article 75 says only that the Prime Minister shall be appointed by the President. सिर्फ हमारे Constitution में यही लिखा है कि Prime Minister को elect कौन करेगा भैया? President. However, this does not imply that the President is free to appoint anyone as the Prime Minister. इसका मतलब ये थोड़ी है कि President साहब किसी को भी Prime Minister elect कर लें. In accordance with the conventions of the parliamentary system of the government, the president has to appoint the leader of the majority party. अब मान लीजिए मोदी जी की पार्टी अगर लोकसभा इलेक्शन जीत जाती है तो उस पार्टी का जो लीडर होगा, सबसे बड़ा नेता होगा. कन्वेंशन ये चलता है कि प्रेजिडेंट उस नेता को पीएम अपॉइंट कर देते हैं. बट वेन द पार्टी हैज नो क्लियर मेजोरिटी. अब किसी पार्टी के पास मान लीजिए कोई क्लियर मेजोरिटी नहीं है, तब भी प्रेसिडेंट किसी एक इंसान को अपने नजरिए से जो उनको लगता है उसको प्राइम मिनिस्टर अपॉइंट कर देंगे और बोलेंगे भैया कि तुम अपना मेजोरिटी प्रूफ करो. और वो मेजोरिटी उनको प्रूफ करनी है विद इन अ मंथ.
अब ये चीज हुई थी जब चरण सिंह जी को प्रेसिडेंट बनाया गया, प्राइम मिनिस्टर बनाया गया था। There is also one more situation when the president may have to exercise his individual judgment in selection of the prime minister. That is when the prime minister in the office dies suddenly. अब prime minister का देहांत हो जाए, देहावसान हो जाए, तब एक prime minister, नया prime minister चुनना, वो भी एक situation बन जाती है president के लिए। अब जब इंदिरा गांधी असैसिनेशन हुआ था, तब जैल सिंह जी को, जैल सिंह जी जो थे उनको प्रेसिडेंट अपॉइंट करा गया था, प्राइम मिनिस्टर अपॉइंट करा गया था, सॉरी जैल सिंह प्रेसिडेंट थे और उन्होंने राजीव गांधी जी को प्राइम मिनिस्टर अपॉइंट करा था। जैल सिंह उस टाइम पे प्रेसिडेंट थे और इंदिरा गांधी असैसिनेशन के बाद उनके हिसाब से द मोस्ट डिजर्विंग सीट एज द लीडर ऑफ द पार्टी इन रूल वाज ऑफ श्री राजीव गांधी। और लेटर कांग्रेस पार्टी ने यूनानिमसली उनको अपना लीडर बना लिया था, दैट इज एक महीने के अंदर उन्होंने फ्लोर पे अपना मेजॉरिटी प्रूव कर दिया था। अब 1980 में दिल्ली हाई कोर्ट हैड हेल्ड दैट द कॉन्स्टिट्यूशन डज नॉट रिक्वायर द सेम पर्सन मस्ट प्रूव हिज मेजॉरिटी इन द लोकसभा बिफोर ही इज अपॉइंटेड एज द प्राइम मिनिस्टर। द प्रेजिडेंट में फर्स्ट अपॉइंट और उसके बाद वो अपना जो मेजॉरिटी है वो प्रूव कर दे। प्रेसिडेंट को अगर प्राइम मिनिस्टर अपॉइंट करना है, प्राइम मिनिस्टर अपॉइंटमेंट किए जाने के बाद अपनी मेजॉरिटी प्रूफ कर सकते हैं। अब सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि 1997 में एक इंसान जो कि पार्लियामेंट के हाउसेस, किसी भी हाउस का मेंबर नहीं, उसको भी आप प्राइम मिनिस्टर अपॉइंट कर सकते हैं और 6 महीने के अंदर उसको किसी भी तरीके से हाउस का, पार्लियामेंट के किसी भी हाउस का मेंबर बनना होगा, या फिर अगर वो नहीं बन पाते तो वो प्राइम मिनिस्टर के पद से हटा दिए जा सकते हैं। आगे कुछ एग्जांपल्स दिए हैं। अब बात आ गई ओथ और अफर्मेशन। हर एक प्राइम मिनिस्टर जो कि ऑफिस में एंटर करेगा उसको ओथ लेना पड़ेगा। अब ये ओथ क्या होगा? टू बेयर ट्रू फेथ एंड एलिगेंस टू द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया, सच्ची निष्ठा, श्रद्धा और विश्वास हमारे संविधान में रखना होगा। टू अपहोल्ड द सवर्निटी एंड इंटेग्रिटी ऑफ इंडिया, टू फेथफुली एंड कंसेंटियसली डिस्चार्ज द ड्यूटीज ऑफ द ऑफिस, यानी कि फेथफुली और सच्ची श्रद्धा निष्ठा के साथ अपने ऑफिस की ड्यूटीज जो हैं वो डिस्चार्ज करनी होगी। टू डू राइट टू ऑल मैनर ऑफ पीपल इन अकॉर्डेंस विद द कॉन्स्टिट्यूशन एंड द लॉ विदाउट फेयर और फेवर, अफेक्शन और इल विल। अब ये नई चीज आई, विदाउट फेयर और फेवर और विदाउट अफेक्शन और इल विल, भेदभाव ना करते हुए सारी जनता को बराबर ढंग से डील करना, बिना डर से और बिना किसी लोभ और लालच से। अब एक ओथ ऑफ सीक्रेसी होती है, प्राइम मिनिस्टर स्वेयर्स दैट ही विल, अब ओथ ऑफ सीक्रेसी में ही स्वेयर्स दैट ही विल नॉट डायरेक्टली और इनडायरेक्टली कम्युनिकेट और रिवील टू एनी पर्सन any matter that is brought under his consideration or becomes known to him as a union minister except as may be required for the due discharge of his duties as a minister.
यानी कि राष्ट्र के हित में जो चीजें उनके ध्यान में लाई जाती हैं उनको वो किसी को डिस्क्लोज नहीं करेंगे। दिस इज दी ओथ ऑफ सीक्रेसी, राइट। अब प्राइम मिनिस्टर की जो टर्म है ये बेसिकली 5 साल की होती है और ये कोई फिक्स्ड नहीं है, ये ऑफिस अपना होल्ड करते हैं जब तक प्रेसिडेंट का प्लेजर हो। ऑर्डिनरीली एक सरकार की अवधि जो होती है वो 5 साल की होती है, और जब सरकार गिर गई, सरकार खत्म हो गई, तब प्राइम मिनिस्टर की पोस्ट खत्म हो गई। द टर्म ऑफ अ गवर्नमेंट इज 5 ईयर्स, दैट इज वाई द प्राइम मिनिस्टर होल्ड ऑफिस फॉर 5 ईयर्स। पर अगर सरकार अपने 5 साल पूरे करने से पहले ही गिर जाए तो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर खत्म होगी, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर के हेड है प्राइम मिनिस्टर और वो पोस्ट भी खत्म हो जाएगी। यानी कि जब तक प्राइम मिनिस्टर मेजॉरिटी सपोर्ट लोकसभा में एंजॉय करते हैं ही कैन नॉट बी डिसमिस्ड बाय द प्रेसिडेंट, और जब उनकी मेजॉरिटी खत्म हो गई, उनके जो नेता हैं वो बागी हो जाए, तब वो पोस्ट जो है खत्म हो जाएगी। अब इनकी पावर्स और फंक्शंस के बारे में हम देखेंगे। इन रिलेशन टू द काउंसिल ऑफ मिनिस्टर, सबसे पहले ही रिकमेंड्स पर्सन हु कैन बी अपॉइंटेड एज दी मिनिस्टर। ये मिनिस्टर्स में पोर्टफोलियो जो है वो डिस्ट्रीब्यूट करते हैं और अपने कुछ चुनिंदा साथी ले लेते हैं कि भैया इस मिनिस्टर को ये डिपार्टमेंट, इस मिनिस्टर को होम डिपार्टमेंट, इस मिनिस्टर को डिपार्टमेंट ऑफ डिफेंस, राइट। और ये जो मिनिस्टर्स हैं इनको प्रेसिडेंट अपॉइंट करेगा। द प्रेसिडेंट कैन अपॉइंट दोज पर्सन एज मिनिस्टर हु आर रिकमेंडेड बाई दी प्राइम मिनिस्टर। उन्हीं को मिनिस्टर बनाया जाएगा जो कि प्रेजिडेंट को प्राइम मिनिस्टर रिकमेंड करेंगे। ही एलोकेट्स वेरियस पोर्टफोलियोज, मैंने बताया। ही कैन आस्क अ मिनिस्टर टू रिजाइन और एडवाइस द प्रेजिडेंट टू डिसमिस हिम। जब कोई मिनिस्टर प्राइम मिनिस्टर की बात नहीं मानेगा तो या तो वो उसको बोलेंगे भैया तुम रिजाइन कर दो, या प्रेजिडेंट को बोलेंगे भैया जी इनको फायर कर दो, इनको डिसमिस कर दो। ही प्रिजाइड्स ओवर द मीटिंग ऑफ द काउंसिल ऑफ मिनिस्टर एंड इन्फ्लुएंस द डिसीजन। काउंसिल ऑफ मिनिस्टर का हेड होने के नाते ये उसमें बैठते हैं, चेयर करते हैं, और जो भी फैसला होगा ये उसको इन्फ्लुएंस करते हैं। ही गाइड्स, डायरेक्ट्स, कंट्रोल्स एंड कोऑर्डिनेट्स द एक्टिविटीज ऑफ द मिनिस्टर्स, ऑफ ऑल द मिनिस्टर्स, राइट। ही कैन ब्रिंग अबाउट द कोलैप्स इन द काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स बाय रिजाइनिंग फ्रॉम द ऑफिस। जब प्राइम मिनिस्टर रिजाइन कर जाएंगे तो रह क्या गया, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर भी खत्म। सिंस द प्राइम मिनिस्टर स्टैंड्स एज द हेड ऑफ द काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स, द अदर मिनिस्टर्स कैन नॉट फंक्शन व्हेन द प्राइम मिनिस्टर रिजाइन्स और डाइस। यानी कि जब प्राइम मिनिस्टर चले गए तो सब मिनिस्ट्री खत्म, काउंसिल ऑफ मिनिस्ट्री खत्म। जब प्राइम मिनिस्टर नहीं रहेंगे तो एक वैक्यूम क्रिएट हो जाएगा और सारी मिनिस्ट्री जो है वो काम करने में सक्षम नहीं रहेगी, असक्षम हो जाएगी, राइट। इन रिलेशन टू दी प्रेसिडेंट, अब प्रेसिडेंट के रिलेशन में प्राइम मिनिस्टर की जो पार रहेंगी वो रहेंगी ही इज द प्रिंसिपल चैनल ऑफ कम्युनिकेशन बिटवीन दी प्रेसिडेंट एंड द काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स। अब प्रेसिडेंट जब काउंसिल ऑफ मिनिस्टर से बात करना चाहता है तो पीएम बीच में रहेंगे, इधर से उधर मैसेज आना हो या उधर से इधर आना हो, बीच में प्राइम मिनिस्टर इज देयर। अब वो सारे के सारे डिसीजन जो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर ने लिए, जो इंफॉर्मेशन जो कि प्रेसिडेंट ने मंगवाई, इफ द प्रेसिडेंट सो रिक्वायर्स टू सबमिट फॉर द कंसिडरेशन ऑफ द काउंसिल ऑफ मिनिस्टर एनी मैटर ऑन व्हिच अ डिसीजन हैज बीन टेकन बाय अ मिनिस्टर बट विच हैज नॉट बीन कंसिडर्ड बाय द काउंसिल। यानी कि अगर एक मिनिस्टर ने कोई ओपिनियन दिया, कोई डिसीजन बताया, उसके बारे में कोई सलाह नहीं ली गई, उसके बारे में चर्चा नहीं करेगी काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स में, उसकी कम्युनिकेशन प्रेसिडेंट ने अगर मांगी तो
तो वो प्राइम मिनिस्टर बनेंगे. ही एडवाइजेज द प्रेसिडेंट विद रिगार्ड टू द अपॉइंटमेंट ऑफ इंपॉर्टेंट ऑफिशियल्स लाइक अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया को अपॉइंट करने के लिए, कैग को अपॉइंट करने के लिए, चेयरमैन यूपीएससी के लिए, इलेक्शन कमिश्नर के चेयरमैन के लिए एंड द मेंबर्स ऑफ द फाइनेंस कमीशन एंड सो ऑन. इन सब की मेंबर्स की अपॉइंटमेंट करेंगे प्रेसिडेंट इन कंसल्टेशन विद द काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स. और जो कंसल्टेशन काउंसिल ऑफ मिनिस्टर से होगी वो प्राइम मिनिस्टर से होगी डायरेक्टली. काउंसिल ऑफ मिनिस्टर सीधा जाके प्रेसिडेंट से बात नहीं करेंगे. द चैनल इज थ्रू प्राइम मिनिस्टर. अब इन रिलेशन टू द पार्लियामेंट, प्राइम मिनिस्टर का क्या रोल है? ही एडवाइजेस द प्रेसिडेंट विद रिगार्ड ऑफ समनिंग एंड प्रोरोगिंग द सेशन ऑफ द पार्लियामेंट. पार्लियामेंट के सेशन को बुलाना और डिसॉल्व करना, उसके लिए रिकमेंडेशन देते हैं. ही कैन रिकमेंड द डिसोल्यूशन ऑफ द लोकसभा. लोकसभा को डिसॉल्व करने के लिए ये प्रेसिडेंट को टाइम टू टाइम बताएंगे. ही अनाउंसेस गवर्नमेंट पॉलिसीज ऑन द फ्लोर ऑफ द हाउस. गवर्नमेंट की जो पॉलिसीज हैं वो प्राइम मिनिस्टर फ्लोर पे अनाउंस करेंगे. अदर पावर्स और फंक्शंस, ही इज द चेयरमैन ऑफ नीति आयोग. अब नीति आयोग, हमारा जो प्लानिंग कमीशन था उसको बदल कर नीति आयोग बना दिया गया और उसके जो चेयरमैन हैं वो हमारे पीएम साहब हैं. अब उसके अलावा कुछ और काउंसिल्स का नाम लिखा है, उसके भी चेयरमैन हमारे पीएम. He plays a significant role in shaping the foreign policy of the country. अब कंट्री की फॉरेन पॉलिसी को बनाने में हमारे पीएम का बहुत बड़ा रोल होता है. He is the chief spokesman of the union government. He is the crisis manager in chief of the political level during emergency. तो हमारे crisis manager जो हैं वो पीएम हैं. As a leader of the nation, he meets various sections of the people in different states and receives memorandum regarding the problems. लोगों से मिलके उनकी दिक्कतों के बारे में चर्चा करना. He is the leader of the party in the power. जो party in power है उसके leader हैं, तभी तो ये PM है. He is political head in the services. Thus the prime minister plays a very significant and highly crucial role in the political administration system of the country. Dr. B.R. Ambedkar stated, if any functionary under our constitution is to be compared with the US president, he is the prime minister and not the president of the union. यानी कि US president से अगर compare करें, सारी पास हमारे prime minister के पास हैं, not the president. अब relationship with the president को discuss करेंगे. The relationship of the prime minister with the president. सबसे पहला आएगा article 74 में. आर्टिकल 74 कहता है देयर शैल बी अ काउंसिल ऑफ मिनिस्टर विद द प्राइम मिनिस्टर एट द हेड एज द हेड व्हिच इज टू एड एंड एडवाइज द प्रेसिडेंट हु शैल इन एक्सरसाइज ऑफ हिज फंक्शन एक्ट इन अकॉर्डेंस विद सच एडवाइस. हाउएवर द प्रेसिडेंट मे रिक्वायर द काउंसिल ऑफ मिनिस्टर टू रिकंसिडर सच एडवाइस एंड द प्रेसिडेंट शैल एक्ट इन अकॉर्डेंस विद द एडवाइस टेंडर्ड After such reconsideration. अब प्रेसिडेंट क्या है, वो एक्ट करेंगे प्राइम मिनिस्टर और काउंसिल ऑफ मिनिस्टर के एडवाइस के ऊपर. दे शैल एडवाइस, ही शैल एक्ट ऑन द एडवाइस, ही शैल, राइट. द एडवाइस सो टेंडर्ड इज नॉट बाइंडिंग. The advice is not binding, but he shall act on the advice. He can consider or ask them to reconsider the advice. The advice which is tendered at the first stage is not binding. Article 75, the Prime Minister shall be appointed by the President and the other minister shall be appointed by the President on the advice of the Prime Minister. Ab ye प्राइम मिनिस्टर को अपॉइंट करेंगे प्रेसिडेंट और बाकी के मिनिस्टर को भी अपॉइंट करेंगे प्रेसिडेंट एट द एडवाइस ऑफ द प्राइम मिनिस्टर. द मिनिस्टर शैल होल्ड ऑफिस ड्यूरिंग द प्लेजर ऑफ द प्रेसिडेंट एंड द काउंसिल ऑफ मिनिस्टर शैल बी कलेक्टिवली रिस्पॉन्सिबल टू द हाउसेस ऑफ द पीपल. आर्टिकल 78 कहता है, आर्टिकल 78, इट शैल बी द ड्यूटी ऑफ द प्राइम मिनिस्टर टू कम्युनिकेट टू द प्रेसिडेंट
ऑल डिसीजंस ऑफ द काउंसिल ऑफ मिनिस्टर। अब ये चीज दोबारा से फिर वही आ गई कि जो डिसीजन काउंसिल ऑफ मिनिस्टर ने लिए, जो इंफॉर्मेशन प्रेसिडेंट ने मंगवाई, जो इन रिलेशन टू द डिसीजंस हु मेड, जो इंफॉर्मेशन प्रेसिडेंट ने मंगवाई कि किसी एक मिनिस्टर ने कोई एडवाइस दिया था और तुमने उसके ऊपर एक्ट नहीं करा, राइट? सो दिस वॉज ऑल अबाउट द प्राइम मिनिस्टर। कमिंग टू द चीफ मिनिस्टर, लाइकवाइज हमारे प्रेसिडेंट और गवर्नर का जो पार्स थी वो सिमिलर थी, उसी तरीके से हमारे चीफ मिनिस्टर और प्राइम मिनिस्टर की पार्स, उनकी अपॉइंटमेंट प्रोसेस सब कुछ सिमिलर थे। अब प्राइम मिनिस्टर को अपॉइंट करा था हमारे प्रेसिडेंट, तो चीफ मिनिस्टर को अपॉइंट करेंगे हमारे गवर्नर ऑफ दैट स्टेट। लाइकवाइज हमारे प्रेसिडेंट जो थे वो नॉमिनल हेड, इसी तरीके से गवर्नर नॉमिनल हेड ऑफ अ स्टेट, प्राइम मिनिस्टर जो थे वो रियल हेड ऑफ द यूनियन, चीफ मिनिस्टर इज द रियल हेड ऑफ द स्टेट। अब चीफ मिनिस्टर की अपॉइंटमेंट भी जैसे प्राइम मिनिस्टर की अपॉइंटमेंट करी थी प्रेसिडेंट ने, द हेड द लीडर ऑफ द पार्टी इन मेजोरिटी, इसी तरीके से द हेड एंड द लीडर ऑफ द पार्टी इन मेजोरिटी कैन बी अपॉइंटेड एज द चीफ मिनिस्टर बाय द गवर्नर। अ पर्सन हु इज नॉट द लीडर मे बी इलेक्टेड एज द चीफ मिनिस्टर बट ही हैज टू प्रूव द मेजोरिटी विद इन 6 months, राइट? तो द गवर्नर में फर्स्ट अपॉइंट हिम एज द चीफ मिनिस्टर, उसके बाद जो है वो मेजोरिटी प्रूफ करी जा सकती है 6 महीने के अंदर अंदर। अब ओथ आ जाइए, ओथ टर्म्स और सैलरी जो है प्रेसिडेंट की, प्रेसिडेंट के केस में या प्राइम मिनिस्टर के केस में जो सैलरी है वो पार्लियामेंट ने डिटरमिन करी थी, तो ओथ और टर्म ऑफ ऑफिस जो है वो जब तक प्राइम मिनिस्टर मेजॉरिटी एंजॉय करते हैं, वहां पे बहुमत एंजॉय करते हैं लोकसभा में, तब तक वो इन पावर रह सकते हैं, प्राइम मिनिस्टर बने रह सकते हैं। इसी तरीके से जब तक सीएम मेजॉरिटी एंजॉय करते हैं तब तक वो सीएम बने रह सकते हैं, और ऑफिस में जाने से पहले, अपने ऑफिस को एंटर करने से पहले, ही हैज टू स्वेयर एन ओथ टू बेयर ट्रू फेथ एंड एलिगेंस टू द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया, टू अपहोल्ड द सोवरेनिटी एंड इंटीग्रिटी ऑफ इंडिया, टू फेथफुली एंड कंसेंटियसली डिस्चार्ज द ड्यूटीज ऑफ हिज ऑफिस, and to do right to all the manner of people in accordance with the constitution and the law without fear or favor, affection or ill will, and in the oath of secrecy. Chief minister ke dhyan mein jo koi bhi aisi cheeze lai jayengi wo sari cheeze wo secret rakhenge, right? अब पावर्स और फंक्शंस में आ जाइए चीफ मिनिस्टर की इन रिलेशन टू द काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स। सिर्फ आर्टिकल नंबर चेंज होंगे यहां, अदरवाइज एवरीथिंग इज सेम लाइकवाइज दैट ऑफ प्राइम मिनिस्टर अनलेस इट इज मेंशन, राइट? तो चीफ मिनिस्टर एंजॉयज द फॉलोइंग पावर्स, अब चीफ मिनिस्टर के रिकमेंडेशन पे ही जो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर के मिनिस्टर हैं वो चीफ मिनिस्टर के रिकमेंडेशन पे ही गवर्नर अपॉइंट करेंगे। ही एलोकेट्स एंड रीशफल्स द पोर्टफोलियोस। मिनिस्टर को कौन कौन सा डिपार्टमेंट दिया जाएगा ये सीएम डिसाइड करेंगे। ही कैन आस्क अ मिनिस्टर टू रिजाइन या गवर्नर को बोलेंगे कि भैया इसको निकालो। द प्रेसिडेंट प्रिसाइड्स ओवर द मीटिंग्स ऑफ द काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स। Same. He guides, directs and controls the, coordinates the activities of all the ministers. Same. He can bring about a collapse on the Council of Ministers.
अब यही रिजाइन कर दें तो सारी की सारी काउंसिल ऑफ मिनिस्टर खेल खत्म, राइट। अब इन रिलेशन टू द गवर्नर आ जाइए, अब गवर्नर कोई भी बात करेंगे तो सीएम इज द चैनल टू द काउंसिल ऑफ मिनिस्टर, गवर्नर काउंसिल ऑफ मिनिस्टर सीएम, इधर से कम्युनिकेशन उधर होगा या इधर से इधर होगा, सीएम इज द चैनल, राइट। तो सेम लाइकवाइज दैट ऑफ अ पीएम, द पावर्स हियर आर सेम इन रिलेशन टू द स्टेट लेजिस्लेचर। अब ये भी पावर्स सेम है, ये गवर्नर को बताएंगे कब आप सेशन बुलाइए और कब उसको डिसमिस करिए। He can recommend the dissolution of the legislative assembly of a state. Governor को बोलेंगे कि अब जो legislation assembly है, legislative assembly है, इसको dissolve कर दीजिए। He announces the government policies. वो government, state government की policies CM announce करेंगे। बाकी की पास आ गई, chairman है ये state planning board के। He acts as the vice chairman in the concerned zonal councils by rotation. Holding office for a period of 1 year at a time. He is a member of Interstate Council and the Governing Council of the Niti Aayog, both headed by the Prime Minister. He is the chief spokesman of the state government. He is the crisis manager. Wo state ke, ye state ke, wo center ke the. As a leader of a state, he meets various sections of the people. State mein jaake kaafi logon se milenge. Bhaiya kya dikkat aa rahi hai, parashani hai, usko solve karenge. He is the political head of the services. और ये state के एक political head बन जाएंगे। तो इस lecture के second part में अब हम discuss करेंगे Council of Ministers at the central level and the Council of Ministers at the state level. This is the part one. Part two of this video हम आगे का सारा टॉपिक जो है वो डिस्कस करेंगे। आई होप आई एम क्लियर। और इस तरीके से कंपैरेटिव स्टडी से यू वुड बी एबल टू लर्न, यू वुड बी एबल टू सी द डिफरेंस, और बड़े आसानी से आप इन दोनों को अगर कंपैरेटिवली स्टडी करेंगे, आपको समझ में आएगा, आपको ध्यान में आएगा कि भैया यहाँ ये है और वहां ये है, और ये जो प्रोविजन बनाई गई, वॉट इज द रीजन बिहाइंड की ये प्रोविजन इस तरीके से बनाई गई। Thank you for being with us. See you in the next part of this video.